हेलो दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसे मंदिर के दर्शन किए हैं जहां भैरव और भैरवी एक साथ विराजमान हैं। आज हम दर्शन करेंगे विंध्याचल के कोतवाल बटुक भैरव बाबा के। दोस्तों, विंध्याचल थाने के पास स्थित ये मंदिर बहुत ही जागृत है। इन्हें इस धाम का रक्षक या कोतवाल कहा जाता है। माना जाता है इनके आशीर्वाद के बिना माता की यात्रा पूरी नहीं मानी जाती है। इस मंदिर की सबसे बड़ी और दुर्लभ खासियत ये है कि यहाँ भैरव और भैरवी दोनों एक साथ में विराजमान है। शिव और शक्ति का एक साथ होना बहुत ही कम जगह देखने को मिलता है। आज सैटरडे है, बाबा का सबसे पवित्र दिन। बटुक भैरव माता के बाल रूप के रक्षक हैं। यहाँ आकर भक्त सच्चे मन से बाबा का आशीर्वाद लेते हैं और अपने हर कष्ट से मुक्ति पाने की प्रार्थना करते हैं। कमेंट में जय बटुक भैरव लिखिए और ऐसी ही वीडियोस के लिए तान्या ब्लॉग्स एंड वॉयजेस को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।